दिवाली के बाद सर्दियां शुरू हो गई हैं और सर्दियों में अलग तरीके से अपनी नाक कान गले की प्रॉब्लम्स आती हैं। सर्दियों के बाद जो सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम आती है, अधिकतर जो हमारे एल्डरलीज हैं उनमें जो आती है, उसको कहते हैं टिनिटस या कान में आवाज़ आना। देखिए क्या होता है कि सर्दियां होते ही जो है हमारे पंखे बंद हो जाते हैं, एसीज बंद हो जाते हैं, कूलर बंद हो जाते हैं, तो कान में कोई हल्की सी भी दिक्कत होती है, जो सुनने की समस्या होती है, तो वो और बढ़ जाती है। और अधिकतर लोगों को जो टिनिटस होता है या कान में जो आवाज़ बजती है, उसके कारण कुछ कान के होते हैं और कुछ कारण कान के बाहर के होते हैं। कान में अगर कुछ लोगों को जैसे वैक्स है, अगर वैक्स वहाँ जमी हुई है, जिसको हम लोग मेडिकल टर्म में इम्पैक्टेड वैक्स बोलते हैं, वो कारण हो सकता है। ओटाइटिस मीडिया, अगर कान के पर्दे के पीछे जुखाम का पानी भरा हुआ है तो उसको सिरस ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं, उसकी वजह से हो जाता है। जिन लोगों को कान के पर्दे में पहले से ही प्रॉब्लम होती है, एक बीमारी है जिसका नाम है मिनियर्स डिजीज़, जिसके बारे में मैं छोटा सा वीडियो इसके बाद और भी बनाऊंगा। वो बीमारी मिनियर्स डिजीज़ में 4 चीज़ें होती हैं, जिसमें से एक टिनिटस मतलब कान में शोर होना भी होता है। इसके बाद अगर किसी पेशेंट को कोई ट्यूमर है, जैसे ग्लोमस ट्यूमर है, या कान के आसपास कोई चीज़ है, कोई वेसल है जिसमें या कोई भी ब्लड वेसल है जिसमें एन्यूरिज्म मतलब उसमें गुब्बारा फूल गया हो या कमज़ोर हो गई हो, तो कैरोटिड एन्यूरिज्म जैसे होता है, वो अगर है, कोई और कारण जिसकी वजह से कान में प्रॉब्लम हो जाए, या कान के बाहर का जैसे दिमाग में कोई समस्या है, या कई लोगों को एनीमिया होता है उसकी वजह से भी होता है, हाइपरटेंशन की वजह से भी होता है, हाइपोग्लाइसीमिया की वजह से भी होता है, माइग्रेन की वजह से भी होता है, और एपिलेप्सी की वजह से भी होता है। ये सब जो कान के बाहर के कारण हैं जिनकी वजह से कान बजते हैं। और एक सबसे बड़ा कारण होता है साइकोजेनिक। अगर सपोज़ करिए आप किसी देर में बहुत लाउड म्यूज़िक कहीं गए हैं, या आपके कान के पास में कोई पटाखा एकदम से फूट गया है, जो दिवाली में होता है, एकदम से कोई कान के पास पटाखा फूट जाए, तो उसके बाद काफ़ी देर तक आपको कान में सनसनाहट सी लग जाती है। वो साइकोजेनिक भी हो सकता है और वो बैरोट्रॉमा की वजह से भी हो सकता है। इसका कोई एक कंफर्म कारण नहीं हो सकता है कि हाँ ये केवल बैरोट्रॉमा की वजह से है या साइकोजेनिक है। अगर कान में किसी को सनसनाहट की आवाज़ हो रही है तो उसके लिए उसको बहुत परेशान होने की बात नहीं है। एक नाक कान गले के डॉक्टर के पास कंसल्ट ज़रूर करें। सुनने की जांच होती है, उस सुनने की जांच कराई जाती है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो और भी जांचें कराई जा सकती हैं, जिससे आपका पता चला सकता है कि अब ये क्या कारण है, क्या परेशानी है। पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात जो है वो ये है कि जो कान का जो सनसनाहट है वो मोस्टली कान के जो एल्डरली लोग हैं, जिन लोगों की उम्र हो गई है, क्योंकि कान की सुनने की क्षमता कम हो जाती है, तो उसकी वजह से भी किसी वजह से भी थोड़ी सी कान में सनसनाहट होती है। और जो यंग बच्चे हैं उनके लिए तो कोई कारण हो सकता है, तो उनकी इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़रूरी हो जाती है। जो एल्डरली हैं, अगर कान में सनसनाहट हो रही है तो एकदम इतना परेशान ना हो, डॉक्टर से मिले और घबराए नहीं। नॉर्मली 90% कान में जो सनसनाहट होती है वो कोई बहुत सीरियस कारण नहीं होती है, अनटिल अनलेस अगर उसके पीछे कोई ट्यूमर या कोई बड़ी चीज़ है तो फिर एक बहुत सीरियस कारण भी हो सकता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों में देखा गया कि बहुत सीरियस कारण नहीं होते।